बच्चों कैसे हो आप सब। आई होप आप सब काफी अच्छे हो गए। ये देखो बच्चों, आज हम सब ले आए हैं कितने सारे टॉयज। इधर भी देखो बच्चों, भौर भौर का टॉय है, मजा आ गया। तो बच्चों चलो अब हम एक एक करके देखेंगे कौन सी गाड़ी कैसे चलती है, क्या है क्या सीन है। तो चलो बच्चों अब हम सब स्टार्ट करते हैं। नो नो नो, सबसे पहले बच्चों हम इस रेस कार से स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है मॉन्स्टर ट्रक। तो चलो बच्चों 1 2 3। अरे साला ये तो काफी तगड़ी चल रही है बच्चों, मजा आ गया। और देखते हमारे पास एक से बढ़कर एक तगड़ी कारें हैं। अरे भाई ये तो रिमोट कंट्रोल आरसी लग रही है। इसकी तो रिमोट भी यहीं कहीं होगी। किधर है अरे रिमोट किधर है बब्बो। अरे ये देखो बच्चों प्यारे सा हल्कू भैया, टैन है ना मस्त लग रहा है भाई। चलो इसको हम लोग यहाँ बिठा देते हैं और देखते इसमें क्या है। अरे वाह थैनोस भी है इसके अंदर। तो भाई सब मजा आ गया, मेरा तो जैकपॉट चल रहे हैं ये बच्चों। देखते चलो इसको हम लोग ऑन करते हैं। इसका यहाँ से कुछ बटन दिया हुआ है, चलो आज इसको ऑन करते हैं। अरे वाह बच्चों इसके अंदर तो एक प्यारी सी लाइट भी जल रही है। आप लोग अगर ध्यान से देखो तो यहाँ धूप है काफ़ी तेज, लेकिन फिर भी हम सब इस लाइट को देख सकते हैं। और देखते बच्चों एक एक करके सभी कार को देखेंगे। और ये बच्चों ये देखिए हल्कू की मस्त प्यारी सी रेस कार है। चलो इसको ओम फो, ये भी टर्न मार रही है भाई, यू टर्न मार ले रही है। चलो रखते हैं इसको भी। जल्दी जल्दी देखते बच्चों, हमें बहुत सारे टॉय देखना। अरे वाह एक और खतरनाक सी मिनी मॉन्स्टर ट्रक आ गई भाई साहब। मॉन्स्टर ट्रक की तो पूरे अपने रैली 1 2 3। ये भी स्टंट कर ले रही है बच्चों। अरे साला उतना दूर। चलो बच्चों जाने देते हैं उसको और देखते हैं हम लोग क्या है हमारे पास। अरे वाह ये तो फेस मास्क लगता है, चलो इसको भी हम लोग रख लेते हैं अपने पास। और क्या है, ये तो ट्रेन लग रहे हैं, ट्रेन के डिब्बे। चलो इसको भी हम लोग इधर रखते हैं जल्दी जल्दी। तो बच्चों बहुत मज़ा आ रही है, मेरी तो जैकपॉट बहुत तगड़ी चल रही है। ये ट्रेन खतरनाक। और देखते हमारे पास क्या क्या चल सकती है। और भाई साहब गोल्डन गन, लेकिन पिछली बार भी हम लोगों ने बच्चा धक धक चला दी थी। और इस जेसीबी को भी हम सब निकालते हैं और इस जेसीबी को भी देखते कैसी चलती है खतरनाक सी। इसको रुको थोड़ा डैमेज सा फील हो रहा है। चलो ये डैमेज जो है बाद में देखते हैं, पहले इसको हम लोग चला के देखते हैं। 1 आवाज़ तो काफ़ी तगड़ी आ रही है मस्त। अरे नो लग ही रहा था थोड़ी डैमेज। चलो इसको हम लोग सही करते हैं। पता नहीं आई डोंट नो, पूछना पड़ेगा। तो बच्चों और देखते हैं हमारे पास क्या है। ये बच्चों एक प्यारा सा रैबिट मास्क,